नमस्कार, मैं हूं एम्बुरी गोस्वामी आपके साथ लोकहित की आवाज में आपका स्वागत है। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। इससे पहले यदि हमारा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को टच करना। गुना जिले के आरोन में जैन समाज द्वारा बड़े ही धूमधाम से विमान निकाले, जो कि बड़े मंदिर से सदर बाजार, पुराना बाजार, गुलाबगंज चौरा होते हुए वर्तमान कॉम्प्लेक्स से पहुंचे। इस दौरान विमान की नगर में जगह जगह स्वागत आरती, पूजा अर्चना की गई। कॉम्प्लेक्स में अभिषेक व पूजन किया गया। अभिषेक के दौरान फूल माला की बोली लगाई गई। वहीं दीपक भैया जी के द्वारा प्रवचन हुए। वापसी में जैन मंदिर पहुंचे। रात्रि में क्षमावानी पर्व मनाया गया। साथ ही बच्चों द्वारा नाटक मंचन किया गया। इस कार्यक्रम में मीडिया प्रभारी राकेश जैन का विशेष सहयोग एवं मार्गदर्शन रहा। वहीं समाज जनों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। आरोन से राहुल सक्सेना की रिपोर्ट।